गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं किंजल और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है गाइस। आज का जो वीडियो है एक zki.com वेबसाइट पे है। वो एथनिक वेयर की वेबसाइट है जहां पे आपको हर टाइप के कपड़े देखने को मिल जाएंगे। एथनिक देख लो, डिजाइनर, बॉलीवुड और भी बहुत सारे लहंगेज भी होते हैं डिजाइनर, बहुत ही अच्छी क्वालिटी होती है। इसके पहले भी मैंने बहुत हॉल्स की है zki की, अगर आपने नहीं देखे तो मेरे चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो। आज मैं एक डिजाइनर साड़ी का अनबॉक्सिंग करने वाली, रिव्यू करने वाली हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगता है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिए, ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाए। इसकी जो बाइंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलो अब हमारे हॉल को स्टार्ट करते हैं। पहले हम पल्लू से स्टार्ट करेंगे। इसका कलर जो है वो व्हाइट कलर है, बहुत ही प्यारा है। यहाँ पे देखोगे तो गोल्डन कलर की बॉर्डर लगाई गई है। अंदर देखोगे तो ब्राइट रेड कलर नहीं, मरून कलर का ये जो है रोज शेप का वर्क किया गया है। एम्ब्रॉयडरी वर्क है, फ्लावर वाला जो वर्क आता है वो वर्क किया गया है। रेड एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन अमेजिंग लगता है। गोल्डन का भी कॉम्बिनेशन अच्छा ही लगता है साथ में। तो इस तरह का है ये इसका पूरा पल्लू है। इसका फैब्रिक हम देखते हैं तो जॉर्जेट है। ये जॉर्जेट वाला, जॉर्जेट या सिफॉन में है, लेकिन बहुत हैवी क्वालिटी का है, बिल्कुल भी चीप नहीं है। और ये आप फंक्शन में, पार्टीज में, सभी जगह पे इसको पहन सकते हो, इजीली पहन सकते हो, वो टाइप का है। अभी जो साड़ी पहनी है वो भी उनकी ही पहनी है मैंने। ऊपर से नीचे तक देखो आप पूरा तो इस तरह की है। ऑल ओवर साड़ी में ऐसी एम्ब्रॉयडरी वर्क दी गई है। रेड कलर के जो फ्लावर है वो दिए गए हैं, जिसकी वजह से इसका गेटअप जो है वो बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही प्यारा लगता है। ऊपर नीचे दोनों साइड इस तरह की गोल्डन बॉर्डर दी गई है, ये इस तरह की, तो बहुत ही अच्छा लुक आता है। बहुत ही स्टाइलिश लगता है गाइस, सिंपल है और बहुत ही अच्छी अमेजिंग लगती है। पहनने के बाद सिंपल सोबर और जिनको बहुत ज्यादा चढ़क बढ़क नहीं पसंद है उनके लिए बेस्ट है ये वाली जो है वो। उसके ब्लाउज पीस की हम बात करते हैं। ब्लाउज पीस उसका जो है अमेजिंग है। ब्लाउज पीस है वो सिल्क का है और ऑल ओवर वर्क है। मैं आपको पूरा दिखाती हूँ। इस तरह का है। ये वाला जो है वो स्लीव में आएगा। ये वाला वर्क है, आप देखो क्लोजअप में देखो, ये वाला जो वर्क है वो स्लीव में आएगा। दोनों स्लीव, पूरा ब्लाउज हैवी है, फ्रंट साइड बैक साइड पूरा हैवी है। मैं आपको दिखाती हूँ। ब्राइट रेड कलर है, व्हाइट के साथ इसका कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। मरून कलर बोल सकते हैं या रेड बोल सकते हैं। रेड है, इतना भी मरून नहीं है तो ज्यादा अच्छा लगता है। मरून होता है तो डल लगता है, रेड है जो ब्राइट कलर लगता है। व्हाइट के साथ व्हाइट जो है वो डल है तो उसके साथ कोई डार्क कलर होता है तो अच्छा ज्यादा लगता है। तो ये रेड वाला ही है। दोनों साइड में ये दोनों स्लीव के दिए हैं उन्होंने। और नीचे देखेंगे तो ये देखो आप, ये बैक साइड, रुको मैं देख रही हूँ, ये जो है आई थिंक फ्रंट साइड का है और सेम टू सेम वैसा ही बैक साइड में भी दिया है। आप देखोगे तो सेम वर्क है। मुझे इसका वर्क बहुत पसंद आया। गोल्डन एम्ब्रॉयडरी वर्क है, मशीन वर्क जो आता है वो है, लेकिन पूरा ब्लाउज आपका हैवी हो जाएगा गाइस। इस तरह का देखो, दूर से मैं दिखा देती हूँ पूरा आपको, ऊपर नीचे तक पूरा ब्लाउज आपका हैवी हो जाएगा और बहुत ही प्यारा लगेगा पहनने के बाद। तो कलर कॉम्बिनेशन वाइज बहुत ही अच्छी है, मुझे पर्सनली बहुत ही पसंद आई है ये वाली। इसकी क्वालिटी अमेजिंग है, सॉफ्ट फैब्रिक है, बिल्कुल भी चुभेगी नहीं। गर्मी में भी आप इसको इजीली पहन सकते हो, वो टाइप की है। सो आप इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हो। मेरी तरफ से बिग यस है। आपको कैसी लगी वो मुझे सबसे ज्यादा जानना होता है। सो डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। और अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में गाइस। सी यू देन, टाटा, बाय बाय एंड टेक केयर ऑल।